नमस्कार, लीला किचन लाइफ में आपका स्वागत है। तो आज मैं जिंजर कैंडी बनाने की विधि बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं जिंजर कैंडी बनाने में क्या क्या लगता है। तो हमने 250 ग्राम अदरक ले लिए हैं, 300 ग्राम गुड़ है और 1 चम्मच जवाइन और 1 चम्मच सौंफ और थोड़ा सा गोलमरीच पाउडर है ना, 1 चम्मच, छोटा चम्मच से 1 चम्मच गोलमरीच पाउडर है और नमक हमको डालना है तो उसको बाद में हम दिखा देंगे। तो आइए चलते हैं गैस की तरफ। तो हम गैस ऑन कर रहे हैं। गैस ऑन हो चुका है और ऐसे मेरा तो स्टैंड नहीं है, हम इसे इस पे रख देंगे गैस पे और अदरक को ऐसे पका लेंगे। ऐसे आराम से इसको पकाएंगे। अदरक का कैंडी बनाने के लिए ऐसे हमको आग पे अदरक को पकाना पड़ेगा। आराम से दोनों साइड हम देख रहे हैं ना, इधर की तरफ पक गया है, इसे दोनों साइड हम ऐसे पका लेंगे हम अदरक। तो देखिए अदरक पक गया है मेरा। तो हम बाजार से बढ़िया फ्रेश अदरक लाए थे और इसे हम बढ़िया से धोकर साफ करके सुखा कर इसे हम आग में पका रहे हैं गैस पे। तो पक गया है, हम दिखा रहे हैं आपको। देख रहे हैं एकदम नरम सा हो गया है, देख लीजिए एकदम नरम हो गया है। अब इसे हम पानी में डाल देंगे इसे साफ करने के लिए। तो हम इसे पानी में डाल रहे हैं। तो हमने एक बॉल ले लिए हैं और बॉल में पानी है और जो अदरक हम पकाए हैं गैस पे इसे हम पानी में डाल देंगे। देख रहे हैं ना, तो इसे हम पानी में डाल दिए हैं और इससे अच्छा से मसलते हुए इसे हम धो लेंगे। 2 पानी हम धोएंगे, इसे अच्छे से मसलते हुए आराम से इसे हम धोएंगे और धोकर इसे हम निकाल देंगे। इसे हम धो लिए, देख रहे हैं ना कितना काला सा पानी, गंदा सा पानी निकल रहा है। तो इसे हम चेंज कर देंगे पानी को और फिर एक पानी और हम इसे वॉश कर लेंगे। तो हम एक पानी से इसे हम वॉश कर लिए थे और फिर हम पानी को चेंज किए हैं, इसे फिर और एक बार हम इसे वॉश कर लेंगे। इसे मसलते हुए धो लेंगे हम। देख रहे हैं ना, धोने से देख रही है छिलका तो निकल रहा है इसमें से। तो इसे हम वॉश कर लिए हैं 2 पानी। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसे हम 2 पानी से वॉश कर लिए हैं और इसके एक तो कपड़ा से, सूखा हुआ कपड़ा से इसे हम पोंछ लिए हैं। अब हम इसे एक प्लेट रख रहे हैं और इसे हम हल्के चम्मच से छील लेंगे। देख रहे हैं ना, तो ऐसे करके हम इसका जो ऊपर का है इसे हम निकाल लेंगे। तो अदरक को हम साफ से एकदम छील लिए हैं एकदम। अब हम इसे मिक्सर के जार में हम इसे फाइन कर लेंगे। तो हम इसे फाइन कर लेंगे, फाइन करके हम मिल रहे हैं। तो हम मिक्सर में फाइन कर लिए हैं। देखिए हम अच्छा से इसे फाइन कर लिए हैं, चम्मच से दिखा रहे हैं आपको। देखिए पूरा एकदम अच्छा तरीका से एकदम फाइन कर लिए हैं, जरा सा भी दाना नहीं है और मोटा नहीं है, एकदम ऐसा ही आपको फाइन कर लेना है। और हम ऐसे तो पीस रहे थे, हुआ नहीं, हम इसमें 2 चम्मच पानी हम डालकर पीसे हैं। देख रहे हैं एकदम फाइन ही हो गया है। तो हम इसे साइड कर दे रहे हैं और चलते हैं गैस की तरफ। अब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो हम गैस को ऑन नहीं किए हैं, हम ऐसे पैन बैठा दिए हैं और पैन में हम पहले डालेंगे अदरक। हम गैस ऑन नहीं करेंगे, पहले हम पैन में इसे अदरक को डाल देंगे। तो पैन में हम अदरक डाल दिए हैं और हम गैस को ऑन नहीं किए हैं, इसे हम थोड़ा साइड कर रहे हैं। अब हम गैस ऑन करेंगे। गैस ऑन कर लिए, अब हम इस पे बैठा देंगे। हम ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं बैठाएंगे, एकदम लो पे हम लो कर दिए हैं गैस को। से हम थोड़ा सा मिला देंगे। 250 अदरक है और 300 ग्राम गुड़ है, तो इसे हम इसमें डाल देंगे, पानी नहीं डालेंगे। हमको डाल दिए हैं और इसे हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे, पानी नहीं डालना है हमको। इसी तरह हम मिलाते रहेंगे अच्छा से जब तक एक अच्छा सा कलर ना आ जाए। आपको तो पता ही होगा गुड़ से पानी निकलता ही है और इसमें हमको पानी जरा सा भी डालना नहीं है। इसी तरह हमको मिलाते रहना है। देखिए गुड़ मेरा एकदम इसमें मेट हो गया है, अच्छे से मिलाते रहेंगे हम। और आपको जो हम दिखाए थे, जो हम आप जवाइन सौंफ, तो हम इसे दरदरा फाइन कर लिए हैं, ज़्यादा फाइन नहीं किए हैं, इसे दरदरा फाइन कर लिए हैं। तो इसमें से हम 2 चम्मच इसमें हम डाल दें, चम्मच 2 चम्मच, और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिला लिए हैं। इसमें और कुछ हम मसाले डालेंगे, आधा चम्मच
गोल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसमें थोड़ा काला नमक डाल देंगे हम आधा चम्मच। इसमें डालेंगे 1 चम्मच घी और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तब तक इसे बनाएंगे जब तक कढ़ाई से छोड़ ना दे। इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है जब तक ये कढ़ाई से छोड़ नहीं देगा, तब तक हमको इसी तरह मिलाते रहना है। तो ये अच्छा से हम मिला लिए हैं और ये बन भी गया, देख रहे हैं ना, कढ़ाई से छोड़ रहा है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और आप चाहे तो कोई ज़रूरत नहीं है कि नॉन स्टिक में हम इसे बनाएंगे, आप चाहे तो कोई भी पैन में आप बना सकते हैं इसे। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो हम इसे प्लेट में निकाल लिए हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिए हैं। जरा ठंडा हो जाए, इसके बाद हम जिंजर कैंडी बनाने के बताएंगे। तो हम शुगर पाउडर लिए हैं कोटिंग करने के लिए। और ये जो कैंडी है ये तो मतलब पूरा ठंडा हो चुका है। अब इसे हम हाथ में थोड़ा सा घी लगाएंगे, हाथ में थोड़ा सा घी लगाएंगे और ऐसे करके उठाएंगे, देख रहे हैं ना, और इसे हम गोल कर देंगे। कितना बढ़िया गोल हो गया। अब इसे हम कोटिंग कर देंगे। ऐसा ही हम कोटिंग करेंगे, इसी तरह हम सभी को हम कर लेंगे। तो जिंजर कैंडी बन के तैयार है। आप इसे सर्दी हो, जुकाम हो, उसमें आप सुबह या शाम को ले सकते हैं। और ये बहुत फ़ायदेमंद है। अभी सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम में अभी अदरक बहुत फ़ायदा करता है। अदरक हो, अजवाइन हो, सौंफ हो, गोल मिर्च हो, ये बहुत फ़ायदेमंद में सर्दी का मौसम में ये सब सेवन करना चाहिए। तो आप इसे बनाइए, खाइए और अपना फैमिली के साथ शेयर कीजिए। बनाइए, खाइए और लीला किचन लैब के साथ शेयर कीजिए। अब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए।